आइए दोस्त, मैं बताता हूँ कि मैं कि चिकन कैसे बनाता। तो पूरा कढ़ाई गरम था, फिर कढ़ाई में तेल डाला, फिर उसमें प्याज डाला, पूरा कट करके प्याज और लहसुन दोनों डाल दिया। फिर उसको मैंने थोड़ा देर डाल डाल देने के बाद फिर मैंने थोड़ा देर मिक्स किया उसको। फिर मैंने धीरे धीरे करके मिक्स किया उसको अच्छे से, पूरा मिक्स करके प्याज बड़ा बड़ा था तो मैंने उसको छोटा छोटा एकदम छोटा छोटा कर दिया। फिर मैंने उसको एकदम अच्छे तरह से मिक्स कर दिया। फिर पूरा अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद देखो गाइस कितना अच्छा बन गया। फिर मैंने इधर चिकन धो ही लिया था, तो फिर उसमें मैंने प्याज पूरा हो गया था तो मैंने उसमें चिकन डाल दिया। फिर अच्छे से चिकन डालने के बाद फिर मैंने पूरे चिकन को अच्छे से मिलाया। फिर अच्छे से देखो गाइस कितना अच्छा लग रहा है, एकदम एकदम अच्छे से पूरा मिलाने के बाद फिर मैंने उसको थोड़ा ढक दिया। फिर ढकने के बाद फिर थोड़ा देर के बाद निकाले तो एकदम चिकन में फिर मसाला वसाला पूरा डाले अच्छे से मसाला सब एकदम अच्छे सब कुछ डालने के बाद मिर्ची देखो गाइस कितना अच्छा लग रहा है मिर्ची। फिर हम लोग मिर्ची डालने के बाद पूरा उसको एकदम अच्छे से मिलाए। फिर देखो गाइस कितना अच्छा पूरा मिलाना अच्छे से पड़ता है मिलाने के मसाला बाद को, देखो भाई पूरा पूरा मसाला मिला को दिया। मिला। फिर फिर मैंने मैंने उसको उसमें उसमें थोड़ा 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 सा करके पानी डाल पानी दिया। डाला। देखो गाइस पानी फिर थोड़ा पानी भी मीडियम में मैं पानी अपने डाला हिसाब तो से फिर दिया। मैंने थोड़ा फिर थोड़ा पानी देने करके के बाद पूरा थोड़ा देर पानी ढक डाल दिया। दिया फिर पूरा। ढकने फिर के बाद उसको फिर ऊपर मैंने से खोला तो चिकन फिर मसाला मैंने डाल दिया। चिकन मसाला दिया। और फिर और फिर चिकन दो मसाला पैकेट दो चिकन पैकेट मसाला था था तो तो मैंने अपने उसको हिसाब दो से पैकेट जितना आप डालना है। मोड़ का 2 लीजिएगा पैकेट उतना चिकन उस हिसाब मसाला से अपना मसाला डाल दिया। दीजिएगा। फिर 2 तो पैकेट मैंने चिकन चिकन मसाला मसाला दोनों गरम पैकेट मसाला डाल दिया। फिर फिर मैंने मैंने डाला। गरम मसाला डाला। फिर गरम मसाला डालने के और बाद फिर देखो गाइस मैंने गरम कितना मसाला अच्छा डालने लग के रहा बाद है। फिर मैंने मैंने थोड़ा उसको देर थोड़ा ढक देर दिया। ढक दिया। फिर ढकने फिर के थोड़ा बाद देर थोड़ा देर ढकने के के बाद बाद फिर एकदम मैंने बन देखा के कि हो हो गया गया था कि रेडी। तो फिर रेडी मैंने हो उसको गया। फिर टेस्ट मैंने करने के लिए थोड़ा उसको बाटी में बाटी में निकाला। फिर निकाला। बाटी फिर में एकदम पूरा निकाल निकालने देखो के गाइस बाद अच्छे कितना से अच्छा लग रहा है बाटी में देखो निकालते भाई समय, एकदम एकदम बना बड़ा तो लग आ रहा रहा है, है एकदम एकदम स्पाइसी कड़वा है। बना फिर है। मैंने फिर उसको मैंने थोड़ा उसको देर थोड़ा सा एकदम शेफ किया। मिक्स किया। फिर मिक्स करने के फिर बाद मैंने फिर एकदम पूरा सा फिर मैंने शेफ उसको करके थोड़ा उठाया तो फिर देखो उसमें से गाइस मैंने कितना निकाला। ये अच्छा देखो बना भाई है। फिर उसको कितना खाने रख अच्छा दिया। बना है। तो फिर खाने में उसको बढ़िया अच्छे लगा। से फिर पूरा मैंने उसको बाटी में बाटी में निकाल निकाल लिया। लिया। और फिर फिर बाद बाटी देखो में गाइस निकाला। कितना देखो अच्छा गाइस लग रहा है, कितना एकदम गरम देखने में गरम। फिर अच्छा लग रहा है। देखो इतना अच्छा और लग ये रहा है। देखो फिर उसको एकदम मैंने बाटी में स्पाइसी निकाला। एकदम फिर लग रहा है कि सबको हाँ मतलब भाई ठीक है। तो देखो गाइस कितना बाटी अच्छा में है। कितना अच्छा। फिर हम आज तो लोग खाने बाटी में में एकदम दिए मजा सबको आएगा। एक एक करके। फिर मैंने फिर बाटी जितना में निकाल जिसका दिया। था उतना देखो गाइस सबको दे कितना दिए। अच्छा लग रहा है। फिर देने के बाद हम लोग बाटी में निकाले। देखो गाइस कितना एकदम स्पाइसी लग रहा है।